हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे सर्दी बुखार एवं खांसी से जुड़े शब्दों के इंग्लिश। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। खांसी, खांसी को कहते हैं कफ। बुखार, बुखार को कहते हैं फीवर। दस्त, दस्त को कहते हैं डायरिया। घाव, घाव को कहते हैं गैस। मवाद, मवाद को कहते हैं पस। फोड़ा, फोड़ा को कहते हैं बॉइल। फुंसी, फुंसी को कहते हैं पिंपल। सरदर्द, सरदर्द को कहते हैं हेडक। घुटन, घुटन को कहते हैं सफेकेशन। मोच को कहते हैं स्प्रेन या स्ट्रेन। सूजन, सूजन को कहते हैं स्वेलिंग। खुजली या खाज, खुजली या खाज को कहते हैं इच या स्क्रैच। खरोच, खरोच को कहते हैं ग्रेज। फ्रेंड्स, आज के कुछ थे कॉमन मीनिंग। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों को शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, जय भारत।